वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज हम लोग समझेंगे व्हाई हमिंग साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय ट्रांसफार्मर। अगर तुम ट्रांसफार्मर के आसपास जाते हो तो एक हमिंग साउंड तो सुनाई देता है। एक्चुअली ये हमिंग साउंड आता कहाँ से है? हम लोगों को तो पता है, अगर दो मटेरियल आपस में टकराता है तभी कुछ साउंड जनरेट होता है। लेकिन ट्रांसफार्मर तो स्टैटिक इक्विपमेंट है जिसमें कुछ मूविंग पार्ट्स नहीं है। तो देखो ये साउंड कहाँ से आता है और कैसे जनरेट होता है। एक्चुअली ये साउंड आता है ट्रांसफार्मर कोर से। ट्रांसफार्मर का कोर को देखोगे तो देखोगे ये सॉलिड आयरन पीस नहीं होता है, इसमें लैमिनेशन शीट्स रहता है और ये पतला पतला स्ट्रिप्स एक दूसरे के साथ आपस में जोड़ा जाता है। इस लैमिनेशन शीट्स का अरेंजमेंट अगर हम लोग ध्यान से देखते हैं तो देखेंगे दो लैमिनेशन शीट्स के बीच में एक वार्निश का लेयर रहता है। और ये तो तुमको पता ही है, मैग्नेटिक कोर का काम क्या है? मैग्नेटिक फ्लक्स को कैरी करना। और ये कोर जब मैग्नेटिक फ्लक्स को कैरी करता है तब एक पिक्यूलियर इवेंट देखने को मिलता है जिसके कारण ये हमिंग साउंड प्रोड्यूस्ड होता है। इस लैमिनेशन शीट्स के साइज में चेंज ऑब्जर्व किया जाता है। लैमिनेशन शीट्स का क्रॉस सेक्शन कंटिन्यूअसली बढ़ता घटता रहता है और इसी पिक्यूलियर इवेंट को कहते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। तो ये मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के कारण ट्रांसफार्मर कोर में वाइब्रेशन होता है और इस वाइब्रेशन के कारण ये दो लैमिनेशन शीट आपस में टकराता है और जिससे एक साउंड प्रोड्यूस होता है। यही है ट्रांसफार्मर का हमिंग साउंड। इंटरेस्टिंगली और एक चीज़ यहाँ पे नोटिस किया जाता है, ट्रांसफार्मर में हम लोग जो एसी सप्लाई देते हैं उसका फ्रीक्वेंसी तो 50 हर्ट्ज होता है, लेकिन ये साउंड का फ्रीक्वेंसी इसका जस्ट डबल 100 हर्ट्ज होता है। तो अब देखा जाए हमिंग साउंड ट्रांसफार्मर से क्यों प्रोड्यूस होता है ये तो तुमको पता चल गया। लेकिन यहाँ पे दो क्वेश्चन तुम्हारे मन में जरूर आ रहा होगा। मैग्नेटिक फ्लक्स जाते ही कोर का साइज में चेंज कैसे आता है? मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट, ये टर्म सुनने में बड़ा भारी भरकम लगता है, बट बिलीव मी दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी इजी। और सेकेंडली और एक क्वेश्चन इंटरव्यू में काफ़ी पूछा जाता है, ट्रांसफार्मर का फ्रीक्वेंसी तो 50 हर्ट्ज है तो ये साउंड 100 हर्ट्ज का क्यों होता है? तो चलो आगे ये दो कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझते हैं। कोर लैमिनेशंस के थ्रू जब मैग्नेटिक फ्लक्स पास करता है तो लैमिनेशन साइज कैसे चेंज होता है, इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए चलो एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक छोटा सा आयरन रॉड कंसीडर करो और उसको बीच में फिक्स कर दो सो दैट इसको दो साइड से अगर हम लोग खींचते हैं ये रॉड का मूवमेंट ना हो। समझ में आ गया? अब दो मैग्नेट लाओ दोनों साइड में, इससे क्या होगा? एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड हो जाएगा। और यही चीज़ ट्रांसफार्मर कोर में होता है, कोर के थ्रू मैग्नेटिक फ्लक्स पास करता है। चलो मैग्नेटिक फ्लक्स लाइन को हटाते हैं और देखते हैं ये दो मैग्नेट के कारण इस रॉड में क्या इफेक्ट आता है। देखो ये आयरन रॉड तो मैग्नेटिक मटेरियल है, तो ये मैग्नेट ट्राई करेगा इस आयरन रॉड को अपने तरफ खींचने का। सिमिलरली इस एंड में भी होगा। सो इस रॉड के दोनों साइड में एक फोर्स अप्लाई होगा। अब इमेजिन करो ये दो मैग्नेट का स्ट्रेंथ हम लोग थोड़ा सा बढ़ाए तो क्या होगा? इस फोर्स का अमाउंट और थोड़ा सा बढ़ेगा। तो जैसे जैसे ये दो मैग्नेट का स्ट्रेंथ हम लोग बढ़ाते जाएंगे यहाँ पे फोर्स बढ़ता रहेगा। और अगर ये दो मैग्नेट का स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हम लोग बढ़ा देते हैं तो ये फोर्स बहुत ज़्यादा हो जाएगा और ये बार बढ़ जाएगा लेंथ में। और जब इस मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ घट जाएगा तब वो रॉड वापस अपना प्रीवियस शेप में आ जाएगा। अब ये मत समझना ये जो लेंथ का चेंज होगा ये तुम नेकेड आइज से देख पाओगे। एक्सपेरिमेंटली देखा जाता है जब 1 टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई होता है तब 10⁻⁴% लेंथ में चेंज आता है। तो इसे समझ सकते हो लेंथ में चेंज कितना स्मॉल आता है। और बस यही है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। इसी इफेक्ट के कारण ट्रांसफार्मर कोर लैमिनेशन का क्रॉस सेक्शन कंटिन्यूअसली बढ़ता घटता रहता है जिससे कोर में वाइब्रेशन होता है और उसी से आता है हमिंग साउंड। तो चलो अब समझते हैं ये दो मैग्नेट के कारण इस रॉड के अंदर जो मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स होता है उसमें क्या इफेक्ट आता है। देखो जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तब इसके अंदर जो मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स है वो रैंडमली अरेंज कंडीशन पे है। और अगर तुम अब दो मैग्नेट को इस रॉड के दो साइड में रखते हो तो ये मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स इस मैग्नेटिक फील्ड के साथ अलाइन होना शुरू कर देता है। और ऐसा क्यों होता है? ये देखो यहाँ पे जो एन पोल है ये मटेरियल के एस पोल को अट्रैक्ट करता है। सिमिलरली इधर जो एस पोल है वो एन पोल को अट्रैक्ट करता है और इसी अट्रैक्टिव फोर्स के कारण इस रॉड में दोनों साइड में फोर्स अप्लाई हो रहा था। और जब हम लोग मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा कर देते हैं तब देखते हैं रॉड का विड्थ बढ़ गया। और ये बढ़ने के पीछे रीज़न क्या है? ये देखो मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स ऐसे अलाइंड हो गया है टोटली इस मैग्नेटिक फील्ड के साथ जिससे रॉड का लेंथ बढ़ गया। पहले तो ये मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स ऐसे टेढ़ा मेढ़ा अरेंजमेंट में था, जब ये ऐसे स्ट्रेट लाइन में अरेंज हो गया तब इसका लेंथ इफेक्टिवली बढ़ गया। सो अब लगता है तुम्हारा मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के ऊपर टोटल कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है।
और इसी तरीके से मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के कारण कोर का लैमिनेशन के क्रॉस सेक्शन में चेंज दिखाई देता है। तो ये फास्ट क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब चलो समझते हैं ये साउंड का फ्रीक्वेंसी 100 हर्ट्ज कैसे हुआ। ट्रांसफार्मर यूज़ किया जाता है एसी सप्लाई के लिए, तो ट्रांसफार्मर में करंट एसी होता है, सो फ्लक्स भी ऐसे ऑल्टरनेटिंग नेचर का होगा। एक्चुअली ये क्या डिनोट करता है, मैग्नेटिक फ्लक्स का स्ट्रेंथ टाइम के साथ चेंज होता रहता है। यहाँ पे देखो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है 0, यहाँ पे मैक्सिमम, यहाँ पे नेगेटिव मैक्सिमम। पहले हम लोग देख चुके हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के कारण जब इस रॉड के अक्रॉस मैग्नेटिक फील्ड रहता है तो रॉड का लेंथ बढ़ जाता है, और जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं रहेगा तब रॉड अपना वापस प्रीवियस शेप में आ जाएगा, मतलब रॉड का लेंथ कम हो जाएगा। अब यहाँ पे ट्रांसफार्मर कोर लैमिनेशन पे कंसंट्रेट करो। यहाँ पे ये 2 एरो से जो मैग्नेटिक फ्लक्स दिखाया गया है यही वो मैग्नेटिक फ्लक्स है। इस पॉइंट पे देखो मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू सबसे ज़्यादा है, सो लैमिनेशन शीट के अक्रॉस फोर्स भी ज़्यादा अप्लाई होगा और लैमिनेशन शीट का विड्थ बढ़ जाएगा। और इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फोर्स का वैल्यू 0 हो जाएगा, जिसके कारण लैमिनेशन शीट वापस अपना प्रीवियस शेप में आ जाएगा। सो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा, फिर इस पॉइंट पे एक्सपेंशन होगा, और फिर मैग्नेटिक फ्लक्स का वैल्यू 0 होने पे कॉन्ट्रैक्शन होगा। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट के मन में डाउट होता है, यहाँ पे लैमिनेशन शीट का क्रॉस सेक्शन कैसे बढ़ेगा। इस पॉइंट पे फ्लक्स का वैल्यू नेगेटिव है, इसका मतलब क्या, पोलरिटी चेंज हो गया है, और मैग्नेटिक फील्ड के कारण जो फोर्स जनरेट होगा वो पोलरिटी के ऊपर थोड़ी ना डिपेंड करता है। एन पोल हो या एस पोल, इस रॉड को तो अट्रैक्ट करेगा ही। सो इसलिए इस पॉइंट पे भी एक्सपेंशन होता है। यहाँ पे अगर हम लोग ये एक साइकिल कंसीडर करते हैं तो देखो पहले एक्सपेंशन होता है तो लैमिनेशन शीट का क्रॉस सेक्शन बढ़ गया यहाँ पे, और फिर कम हो गया यहाँ पे, फिर बढ़ा, फिर घट गया। लेकिन इस 1 साइकिल में फ्लक्स का चेंज कितना बार हुआ, 2 बार, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे। लेकिन लैमिनेशन शीट्स के विड्थ में चेंज आया 4 बार, 1 2 3 4, ये 4 बार चेंज आया। तो देख सकते हो इस वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी 100 हर्ट्ज क्यों होगा, क्योंकि फ्लक्स जब 2 बार चेंज हो रहा है तब शेप में चेंज आ रहा है 4 बार, यानी कि उसका डबल। सो इस वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी होगा जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी है उसका डबल, दैट इज 100 हर्ट्ज। और इसी वाइब्रेशन के कारण 2 लैमिनेशन शीट एक दूसरे के साथ टकराता है। ये माइक्रोस्कोपिक लेवल पे होता है, ऐसा नहीं कि नेकेड आई से तुम ये वाइब्रेशन देख सकते हो। सो ये हमिंग साउंड का फ्रीक्वेंसी 100 हर्ट्ज कैसे होता है ये भी क्लियर हो गया। इस हमिंग साउंड से रिलेटेड और एक कॉन्सेप्ट बचा हुआ है, इस हमिंग साउंड को हम लोग कैसे कम कर सकते हैं। इस हमिंग साउंड के पीछे मेन रीज़न क्या है, ये लैमिनेशन शीट्स का साइज में चेंज आना। इसको किस तरीके से कम किया जा सकता है, अगर फ्लक्स कम हो जाता है तो ये साइज में चेंज आना भी कम हो जाएगा, जिसके कारण वाइब्रेशन भी कम होगा। सो हमिंग साउंड उससे कम हो सकता है। सो तुम इंटरव्यू में बोल सकते हो फ्लक्स डेंसिटी को कम करके हम लोग हमिंग साउंड को रिड्यूस कर सकते हैं। सेकेंडली हमिंग साउंड को हम लोग कम कर सकते हैं इस वाइब्रेशन को कम करके। सो अगर लैमिनेशंस का टाइटनेस हम लोग बढ़ा देते हैं तो ये वाइब्रेशन कम हो सकता है, जिससे हमिंग साउंड कम हो जाता है। सो ट्रांसफार्मर से रिलेटेड जो इंटरव्यू क्वेश्चन सीरीज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ये था 9th क्वेश्चन। सो आई होप यू हैव एंजॉयड द कॉन्सेप्ट। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। मिलते हैं अगले वीडियो में विद द आंसर ऑफ द नेक्स्ट क्वेश्चन।